हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं कर रहा हूँ देखिए, हम लोग घूमने जा रहे हैं। ट्रिप जा रहे हैं अपना खेत लेने के लिए। आज ये हमारे ड्राइवर हैं, देखिए उनके ट्रैक्टर पे जोरे बहुत रुकते हैं। देखे ना, कोई तो देखे। बाद रास्ता खराब है, खेत में जाते जाते बहुत टाइम लग जाता है। 5 किलोमीटर की दूरी है। देख लीजिए, गन्ना की खेती होती है हमारे इधर। किसानों की पेड़ पड़ी हुई है। हम आ चुके हैं रुद्रपुर गाँव में। शौचालय बनवाया है ग्राम प्रधान ने।
दीवानों से पूछो। और आ गए हैं हम अपने खेत पर और ये जा रहे हैं अनमोल कार खोलने। नहर बिल्कुल सूखी पड़ी हुई है। ओए सीधे बैठ जा छोकरा। लो लगा लो दूसरे को। और देखिए तो बारिश का मौसम है। बारिश आना शुरू हो गई है, पहली बारिश 2023 की। ये कौन बैठा है भाई, देख लीजिए। यहाँ पर पानी की टंकी लगेगी। और ये देखिए मोदी जी की कृपा से जानवर बहुत हैं हमारे इधर। बोल तो क्या अब हम लोग जा रहे हैं अपने घर पे। बंद ना होना चाहिए। शेर का बच्चा है जी, शेर। बहुत हालत खराब हो गई ट्रैक्टर की यार। हिला क्या भाई, सारी लेदन हो गई ट्रैक्टर की। देखो कितनी लेदन हो गई यार, सारा जुर्माना पड़ेगा। एक ट्रैक्टर और मंगाया था, ट्रैक्टर आगे जा रहा है। देखो वो 2 ट्रैक्टरों से खींचा।